कि राजस्थान से एक औरत आई थी जो कि इस एरिया में भटक गई थी, भूल गई थी। और भूल गए के कारण क्या होता है कि वो इसी जगह पे खो गई थी। काफी लंबे समय रहने के बाद वो यहाँ से निकल नहीं पाई थी और उसका निधन यहीं पे हो गया था, मृत्यु यहीं पे हो गया था, इसी जंगल में, इसी भूली भटियारी के महल में हो गया था। तो उसके बाद से भी ये फेमस हो गया, क्योंकि अकेली औरतों को आपको पता होगा कि गांव में भी और अभी भी के डेट में भी क्या कहते हैं कि भटियारी बोला जाता है। एक क्या कहते हैं कि गाली का शब्द होता है ये, ठीक है। दूसरी बात कि भटियारी उस नेम से पड़ गया तो अकेले रहने की वजह से। दूसरा, वो मर गई यहाँ पे और भूल गई थी और इस वजह से उसको रास्ता नहीं मिल पाया, इस जगह का नाम इसलिए भूली भटियारी रख दिया गया। तो दूसरा कहानी ये है, दूसरा मिथ जो यहाँ का है वो राजस्थान वाली औरत का है। और पहला जो है वो जो इसे आपका फिरोज शाह की पत्नी के बारे में दिया गया, जो कि रानी थी। तो इसी जगह का नाम इसी वजह से पड़ा है भूली भटियारी का महल। जो कि मैंने जो अपना टाइटल दिया था भूली भटियारी का राज, वो यही राज था जो शायद बहुत कम लोगों को पता है। जो